क्या कर रहे हो भाई? अरे अरे यहाँ पर क्यों बैठे हो? गुस्से में लग रहे हो। गुस्सा करना गलत बात होती है। ओह ये देखो यहाँ पर तो बहुत सारे टॉयज है। छोटा सा बेबी और हॉर्स भी है। वाह! और ये देखो यहाँ पर तो रेल की पटरियां है और यहाँ पर बहुत ही सुंदर ट्रेन है। चलो इस ट्रेन को चला कर देखेंगे, मजा आएगा। और ये देखो प्यारे प्यारे टॉयज भी है। ओह छोटा सा बेबी, अरे अरे रोने लग गए भाई, क्या हो गया यार? मैं तो मजाक कर रहा था। लो अपना निप्पल वापस ले लो, रोना बंद करो, बहुत ही गलत बात होती है। बहुत ही गंदे हो तुम। और ये देखो प्यारा सा पियानो, टन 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 टन। बहुत ही प्यारा पियानो है, बहुत ही अच्छा म्यूजिक आ रहा है। वाह! ये देखो, अरे यहाँ पर लेटे हुए क्यों भाई? खड़े हो जाओ यार। ये देखो डोरेमोन ढोल बजा रहा है, एलिफेंट भी ढोल बजा रहा है और ये वाला डोरेमोन भी ढोल बजा रहा है। मजा आ गया रे। वाह! बहुत ही प्यारा ढोल बजाते हो तुम तीनों, है ना? बहुत ही ज्यादा सुंदर हो। वाह यार, चलो लेट जाओ, ज्यादा ढोल नहीं बजाना है, बहुत ही शोर बचाते रहते हो तुम। ये देखो स्पाइडरमैन, अरे ये देखो स्पाइडरमैन कैसे घूम रहा है। उरी बाबा रे, बहुत ही प्यारा स्पाइडरमैन है। चलो इसको घूमने देते हैं। ये देखो छोटा सा बेबी और हॉर्स भी है। चलो पहले ट्रेन को चलाएंगे और फिर इन सबको देखेंगे। उरी बाबा, ट्रेन चल पड़ी है। ये तो बुलेट ट्रेन है। वाह मजा आ गया। और ये देखो अब हॉर्स को चलाएंगे। उरी हॉर्स, अरे गलत जगह कहाँ जा रहे हो भाई? टक्कर नहीं मारनी है, यहाँ से जाओ। उरी बाबा, ये देखो ट्रेन को रोक दिया इसने। उरी बाबा रे, ये देखो हॉर्स की वजह से ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया है। ट्रेन पटरी से नीचे उतर गई है। गंदे हॉर्स, ये तुमने क्या किया? मारो उसको, बहुत ही गंदे हो तुम। पटरी से आपने ट्रेन को नीचे उतार दिया। ये देखो ट्रेन पलट गई है, बहुत ही गलत बात होती है, ऐसा नहीं करना चाहिए। और ये देखो छोटा सा बेबी, अरे बेबी तुम भी खेल लो यार। हॉर्स ने तो ट्रेन को पलट दिया है, पर तुम ऐसा मत करना। चलो तुम यहाँ से चले जाओ, बाय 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 बाय, अपनी मम्मा के पास चले जाओ, बाय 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 बाय। और ये देखो ट्रेन की हालत खराब हो गई है। और ये देखो उरी बाबा, एक और टॉय है। वाह, ये तो प्यारा सा डॉग है, ये तो मेरा दोस्त बनना चाहता है। अरे अरे मेरे दोस्त बनोगे क्या? हाँ, मैं तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूँ। वाह प्यारा प्यारा डॉग है। उरी बाबा गिटार भी है। अरे ये देखो कितना अच्छा साउंड आ रहा है, बहुत ही बड़ा गिटार है। यहाँ पर रख देते हैं इसको। और डॉग तुम मस्ती करना बंद करो, चलो यहाँ पर खड़े हो जाओ। हेलीकॉप्टर भी है, इसको भी उड़ाकर देखेंगे। पहले इसकी पंखड़ी ठीक करेंगे, अब इसको नीचे से ऑन करेंगे। और ये देखो यहाँ पर लाल रंग का बटन है। उरी बाबा, ये तो उड़ने लग गया रे। ये देखो पहले तो ये जमीन पर चल रहा है, अब इसको उड़ाकर भी देखेंगे। वाह ये देखो कैसे चल रहा है। अरे अरे उड़ने लग गया भाई। अरे अरे उड़ रहा है, ये तो मजा आ रहा है। चलो इसको बंद कर देते हैं, कुछ ज्यादा ही चल रहा है, ये बहुत शोर मचा रहा है। चलो यहाँ पर रुक जाओ। एरोप्लेन भी है, इसको भी चला कर देखेंगे। वाह ये देखो जू जू, बहुत ही अच्छा एरोप्लेन है। और ये देखो छोटी सी डॉल है। अरे डॉल तुम क्या कर रहे हो? तुम्हारे पास तो बेबी भी है, तुम्हारा बेबी तो बहुत गंदा लग रहा है। ये देखो इसको निला दो। वीडियो गेम, अरे बाबा ये वीडियो गेम तो बहुत अच्छी है। अरे अरे टेलीफोन भी है। वाह ये देखो टेलीफोन से कैसा म्यूजिक आ रहा है। चलो इससे बात करते हैं। हेलो हेलो, कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है? अरे कोई नहीं बोल रहा है, चलो इसको रख देते हैं। और ये देखो प्यारा सा टॉय। उरी बाबा कितना लंबा टॉय है। ये देखो अरे पियानो भी है। टन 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 टन। बहुत ही प्यारा पियानो है, बहुत ही अच्छा साउंड आता है। छोटी छोटी बॉल है, ये सारे इसके अंदर डालेंगे। 3 2 1 गो। उरी बाबा ये देखो बॉल कैसे घूमते घूमते नीचे आ रही है। ये देखो यार, अरे अरे मजा आ गया भाई साहब। एक बॉल बाहर आ गई है और ये दूसरी वाली भी बाहर आ गई है। एक बॉल पीछे गिर गई है। कितने सारे कलरफुल टॉय हैं। वाह यार, इनको डाल के देखते हैं इस टॉय के अंदर। चलो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी दबा लेना। उरी बाबा ये देखो, ये पर्पल कलर है, ये रेड कलर है, ये येलो कलर है और ये ऑरेंज कलर है और ये वाला ग्रीन कलर है और ये वाला ब्लू कलर है। वाह हमारा टॉय रेडी हो गया है। ये देखो मजा आ गया। और यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर तो बहुत सारे टॉय है। अरे ये देखो यार, ये कितने सारे टॉय है। चलो इन सबको इस बॉल से नीचे गिरा देंगे। 3 2 1 गो। ये देखो सारे के सारे मैंने नीचे गिरा दिए, मजा आ गया। बहुत ही प्यारे प्यारे टॉय है। अरे यहाँ पर भी बहुत सारे टॉयज है। अरे तुम सब यहाँ पर क्या कर रहे हो? ट्रेन भी है, चलो इसको चला कर देखेंगे। पेपा पिग भी है, ये तो गुस्से में रहते हैं। उरी बाबा ट्रेन की बहुत सारी पटरियां हैं, चलो पहले इसको देखते हैं। अरे डांसिंग डक, डांस करो भाई, ला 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 ला। ये तो बहुत ही खतरनाक है। अरे बाबा पहले ट्रेन को चलाते हैं। ये देखो ट्रेन चल पड़ी है। रेलगाड़ी छुक छुक छुक, रेलगाड़ी छुक छुक छुक, रेलगाड़ी छुक छुक छुक। वाह ये ट्रेन तो जा रही है। अरे ये देखो छोटा सा एलिफेंट है, इसको चला के देखते हैं। उरी बाबा ये देखो, ये तो गुस्से में लग रहा है। अरे गुस्सा नहीं करो भाई, इधर से चले जाओ। चलो हाँ इधर से चले जाओ, बाय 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 बाय। अरे अरे क्या कर रहे हो?
इसको बंद कर देते हैं। तुम बहुत शैतान हो, यहाँ पर रुक जाओ। और ये देखो ट्रेन को भी बंद करना पड़ेगा, ट्रेन का इंजन अभी तक चालू है। ये देखो यहाँ से बंद कर देते हैं। ये देखो डांसिंग डक अभी तक डांस कर रहा है। अरे भाई कितना डांस करोगे यार। अरे अरे उई यूनिकॉर्न भी है। चलो इसको यहाँ से इसकी मम्मा के पास भेज देते हैं। चलो यूनिकॉर्न तुम यहाँ से चले जाओ। बाय बाय यूनिकॉर्न, बाय बाय। अपनी मम्मा के पास चले जाओ, यहाँ पर मत आना, यहाँ पर बहुत खतरा है। ओ डायनासोर भी है। अरे डायनासोर तुम भी यहाँ से चले जाओ भाई, तुम तो बहुत ही प्यारे डायनासोर हो, तुम तो किसी को भी नहीं खाते हो, है ना। चलो जाओ यहाँ से, चलो चलो बाय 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 बाय। अपनी मम्मा के पास चले जाओ। अरे अरे धीरे धीरे जाओगे क्या, जल्दी जल्दी चले जाओ भाई। अरे जल्दी जल्दी जाओ। वो डोरेमोन तुम भी बहुत सुंदर हो यार, तुम बहुत ही प्यारे प्यारे डोरेमोन हो। और ये देखो, अरे पेप्पा पिग ये तो गुस्से वाली गाड़ी है, इसको चलाएंगे तो देखना कैसे चलती है। उरी बाबा ये देखो ये कैसे पलटी मार रही है। अरे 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 गलत जगह जा रहे हो भाई, यहाँ से चले जाओ। हाँ उरी बाबा ये देखो कैसे पलट गया। अरे अटक गया, बहुत ही गुस्से में रहते हो, तुम्हें बंद करना पड़ेगा। चलो इसको बंद कर देते हैं। ये देखो ये तो अभी तक गुस्से में है। चलो यहाँ पर बैठो तुम। ये देखो यहाँ पर तो जोकर है, ये तो उल्टा होके चल रहा है। अरे जोकर उल्टा होके क्यों चल रहे हो भाई। अरे अरे ये देखो, अरे ये तो ढोल बजाने वाला डोरेमोन है। चलो देखते हैं कैसा ढोल बजाता है। उई बाबा वाह, बहुत ही प्यारा ढोल बजा रहा है। ये दोनों तो दोस्त बन गए हैं, एक और डोरेमोन आ गया, ये तीनों दोस्त बन गए हैं। वाह तुम तीनों एक साथ खेल लो, है ना, मैं अभी आता हूँ। अरे तुम यहाँ पर रुको और डोरेमोन तुम ढोल बजाना बंद करो, शाम को ढोल बजाना, ठीक है। चलो यहाँ पर बैठो और तीसरे डोरेमोन तुम भी यहाँ पर आ जाओ, तुम तीनों खेल लो, मैं अभी आता हूँ। बहुत सारे टॉयज। अरे बाबा ये देखो, वाह उई बाबा ये तो बहुत ही बड़ी ट्रेन है। अरे ट्रेन तो चल पड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक छुक, रेलगाड़ी छुक छुक छुक। उई ये अरे राइनो तुम यहाँ से चले जाओ भाई। अरे जाओ जाओ चलो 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 चलो। उई बाबा रे ये देखो, ये तो ट्रेन को टक्कर मार रहा है, ट्रेन को रोकना चाहता है। अरे तुम सब नालायक होकर ट्रेन को क्यों परेशान करते हो। ये देखो इसने ट्रेन को पटरी से नीचे गिरा दिया है। अरे बहुत ही नालायक हो, ये देखो क्या किया, ट्रेन पलट गई है, सबको चोट लग गई है। चलो शांत हो जाओ, बहुत ही ज्यादा गुस्सा करते हो, चलो बंद हो जाओ और यहाँ पर बैठ जाओ। बहुत ही नालायक हो, हमेशा ट्रेन को गिरा देते हो। और ये देखो ट्रेन को बंद कर देते हैं। उरी बाबा रैबिट क्या कर रहे हो भाई। अरे अरे तुम्हारे कान कैसे हिल रहे हैं, बहुत ही प्यारा रैबिट है। उरी बाबा रे मेरे दोस्त बनोगे क्या, नहीं बनोगे, कोई बात नहीं, तुम खेल लो। चलो यहाँ पर खेल लो, मैं अभी आता हूँ, है ना, बाय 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 बाय, अभी आता हूँ। इसके अंदर तो फाइटर टैंक है। उरी बाबा रे ये देखो, इसको चला कर देखते हैं। उई ये देखो ये कैसे चल रहा है। अरे ये तो रोबोट बनने वाला है। उरी बाबा ये तो रोबोट बन गया है, बहुत ही खतरनाक लग रहा है। अरे अरे कैसे चल रहे हो, गोल गोल घूम रहे हो। उरी बाबा ये तो रोबोट से फिर से गाड़ी बन गया। ये देखो ये तो बहुत ही बढ़िया फाइटर टैंक है। यहाँ पर देखते। अरे प्यारे से मंकी तुम क्या कर रहे हो, अंदर किसने बंद किया था। यहाँ पर तो छोटी सी काव है। अरे काव तुम्हें अंदर किसने बंद किया। चलो खेल लो तुम, ठीक है, मैं अभी आता हूँ। बहुत ही प्यारी काव हो तुम। और यहाँ पर देखते हैं। उरी बाबा डांसिंग रोबोट, ये तो प्यारा सा डांस करता है यार। ये देखो लल्ला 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 लल्ला, बहुत ही प्यारा रोबोट है, कैसे चल रहा है। यहाँ पर देखते। अरे ये देखो ये तो डोरेमोन है, ये तो स्कूटर चलाता है, देखते हैं कैसे चलाएगा। उई ये देखो कितना प्यारा स्कूटर चला रहा है। उरी बाबा ये तो स्टंट भी करता है, कैसे घूम रहा है गोल गोल, मजा आ गया। अरे डोरेमोन तुम तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो, चलो यहाँ पर बैठ जाओ, तुम बहुत ही प्यारे हो, है ना। और यहाँ पर देखते हैं। उई रिमोट कंट्रोल कार, इसको चलाकर देखेंगे। ये है इसका रिमोट कंट्रोल। चलो कार को चलाते हैं, पहले इसको ऑन करना पड़ेगा, पहले कार को रोक देते हैं। कार तुम यहाँ पर बैठो और कार को ऑन कर लेते हैं। चलो चलाते हैं। उई बाबा ये देखो कैसे चल रही है। अरे अरे उई टक्कर मार दी रे, टक्कर नहीं मारनी है। अरे फिर से टक्कर मार दी। चलो तुम यहाँ पर बैठो। उई इसके अंदर तो ये देखो डाक है, स्कूटर वाला डाक। अरे तुम भी गोल गोल घूम के दिखाओ भाई। ये देखो ऑन कर लेते हैं। उरी बाबा ये देखो लल्ला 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 लल्ला, वाह कैसे चल रहा है। अरे अरे स्कूटर से स्टंट कर रहा है, मैं तो प्यारी डक हूँ, मैं तो स्टंट करती हूँ। यहाँ पर देखते हैं। उरी डांसिंग डॉल, अरे तुम भी घूम के दिखाओ भाई। अरे बाबा जल्दी जल्दी घूमो। अरे क्या हुआ, हाँ ये देखो डांसिंग डॉल कैसे घूम रही है। उरी बाबा अरे यहाँ पर देखते हैं एलिफेंट। चलो एलिफेंट को चालू करके देखेंगे।